खराटों में आपको ब्रीदिंग जो है वो डिस्टर्ब होती है, यानी कि प्रॉपर ब्रीदिंग आपकी नहीं हो रही है, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ऑक्सीजन की कमी अगर हमारे हार्ट में होगी तो क्या होगा, हार्ट अटैक हो जाएगा। ब्रेन में अगर ऑक्सीजन की कमी होगी तो स्ट्रोक आ जाएगा। तो इसलिए है तो खतरनाक, काम खराब है, सिंपल मत लीजिए इसको। हमेशा अगर आपको खराटे आते हैं तो उसको ठीक करने की कोशिश करिए, और ठीक करने के लिए क्या करना है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसको नॉर्मल ऐसे नहीं छोड़ना चाहिए कि भी खराटे आते ही हैं। कभी कभार हो तो चलता है, बहुत ज्यादा थकावट हो रखी है, कभी आपका गला खराब है, गले में थोड़ी बलगम वगैरह है तो चलता है। लेकिन अगर रेगुलर बेसिस पर आपको एवरीडे जो है हमेशा खराटे आते हैं तो देन इट इज इंपॉर्टेंट कि आप थोड़ा सा जो है कुछ प्रयास करें उनको ठीक करने के लिए।